ऐसा रखो कि किसी को बुरा न लगे, दिल ऐसा रखो कि किसी को दुखी न करे, रिश्ता ऐसा रखो कि उसका अंत न हो, और विचार ऐसे रखो कि हर किसी के दिल को छू जाए। व्यवहार ऐसा रखो कि लोग आपके साथ वक्त बिताने को तरसे, और जीवन ऐसा जियो कि आपकी यादें दूसरों के लिए प्रेरणा बन जाए, क्योंकि असल सुख उसी में है जहां आप दूसरों की मुस्कान की वजह बने। दुनिया में सब कुछ लौट कर आ सकता है, पर खोया हुआ विश्वास और छूटे हुए अपने